मैं अर्चना। आज मैं कच्चा अदरक और कच्चा हल्दी का एंड ड्राई फ्रूट मिक्स लड्डू बनाने वाली हूँ। हम कच्चा अदरक को ही जो ड्राई होता है उसको सोट कहते हैं, बट अभी मार्केट में कच्चा हल्दी और कच्चा अदरक दोनों आराम से मिल रहा है, इसलिए हम दोनों इंग्रेडिएंट्स कच्चा ही लिए हैं। कच्चा हल्दी और कच्चा अदरक लिए हैं। यह सर्दियों में हर घर में बनाए जाने वाला लड्डू है। यह इम्यूनिटी बढ़ाता है और इसमें बहुत सारे मेडिकल बेनिफिट हैं। तो अब इस लड्डू को बनाने के लिए जो जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो मैं बताती हूँ। सबसे पहले तो इसमें मैं 200 ग्राम कच्चा हल्दी ली हूँ, 50 ग्राम अदरक ली हूँ और काजू ली हूँ 200 ग्राम, बादाम ली हूँ 200 ग्राम, अखरोट ली हूँ 200 ग्राम, किशमिश ली हूँ 150 ग्राम और खोआ ली हूँ 200 ग्राम, क्रश किया हुआ नारियल ली हूँ 100 ग्राम, मखाना ली हूँ 50 ग्राम, बेसन ली हूँ 500 ग्राम, सिंघाड़ा आटा 200 ग्राम, अंजीर 100 ग्राम, खजूर डेट्स 100 ग्राम, गुड़ 250 ग्राम, पॉपी सीड्स 50 ग्राम जिसको खसखस भी कहते हैं, और थोड़ा सा मैं 5-6 इलायची ली हूँ, थोड़ा सा पिस्ता ली हूँ विदाउट रोस्टेड, और 2-3 स्पून में घी ली हूँ। इस साइज के स्पून से 3 स्पून घी। अब हम कच्चा हल्दी और कच्चा अदरक को मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे विदाउट पानी, और इसको हम अंजीर और डेट्स को 2-3 मिनट गैस पे उबाल लेंगे। अब इसको हम 3 मिनट के लिए उबाल लेंगे। उबालने के बाद, ठंडा होने के बाद इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। अब मैं कच्चा हल्दी और अदरक को पीस लेती हूँ। अब ये 3 मिनट हो गया है, देख लेते, ये एकदम सॉफ्ट हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब इसे देखिए, विदाउट पानी हम बारीक पीस लिए हैं, इसका पेस्ट बना लिए हैं। इसमें पानी हम बिल्कुल भी नहीं डाले हैं और ये एकदम अच्छे से पिसा गया है, एकदम बारीक। अब अंजीर और डेट्स ठंडा हो गया है, दोनों को हम एक साथ इसको भी पीस लेंगे। बारीक पीस लेना है पेस्ट की तरह। ये अंजीर और डेट्स को भी हम अच्छे से पेस्ट बना लिए हैं बिना पानी का, ऐसा। अब हम ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करेंगे। कढ़ाई गरम हो गया है, इसमें काजू विदाउट घी इसको रोस्ट करेंगे। दूसरी कढ़ाई में मैं बादाम रोस्ट करूँगी। ये सब ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, बस हल्का रोस्ट करना है। ये दोनों अब रोस्ट हो गया है, गैस बंद कर देंगे। 2 से 3 मिनट लगा इसे रोस्ट करने में। मीडियम फ्लेम पे हम इसे रोस्ट कर लिए हैं। इसमें अखरोट को भी एकदम हल्का, इसे मैं 1 मिनट ही रोस्ट करूंगी। अखरोट और पॉपी सीड्स को 1-1 मिनट रोस्ट करूंगी। अब ये 1 मिनट दोनों को हम रोस्ट कर लिए।
पॉपी सीड्स को ज़्यादा नहीं भूंजा जाता है, ज़्यादा नहीं रोस्ट किया जाता है, नहीं तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा और अखरोट का भी टेस्ट कड़वा हो जाएगा ज़्यादा रोस्ट करने से। अब मैं ये जो कोकोनट है क्रश किया हुआ, इसे मैं 1 मिनट इसे भी रोस्ट कर लूँगी और जो मैं थोड़ा सा पिस्ता ली हूँ इसे भी 1 मिनट। अब इसे मैं 1 मिनट रोस्ट कर ली। अब ये हो गया, ये दोनों को 1-1 मिनट, पिस्ता और कोकोनट दोनों 1 मिनट रोस्ट कर लिए। अब हम मखाना को रोस्ट करेंगे। ये जब हल्का ब्राउन हो जाएगा और हम अपने हाथों से इस तरह से तोड़ कर देखेंगे, जब आराम से ये टूट जाएगा तो समझेंगे ये अच्छे से रोस्ट हो गया। ऐसे में टाइमिंग भी बता दूंगी, 2 से 3 मिनट लगना चाहिए इसे रोस्ट होने में। अब मैं इसमें बेसन विदाउट घी रोस्ट कर रही हूँ। अगर आपको घी में मन हो भूंजने का तो आप घी में भी भून सकते हैं। ये 4 मिनट लगा, रोस्ट हो गया। और इसका रोस्ट हुआ कि नहीं देखने का ये भी तरीका है। देखिए इस तरह से साउंड के साथ आवाज़ किया, हाथों से इस तरह से इजली हो गया, तो ये रोस्ट हो गया। अब गैस को मैं बंद कर दी हूँ। अब विदाउट तेल घी हम सिंघाड़ा आटा रोस्ट करेंगे। स्टार्टिंग में मीडियम फ्लेम पे, फिर हम लो फ्लेम कर देते हैं गैस का। ये बेसन बिल्कुल अच्छे से रोस्ट हो गया है। इसे रोस्ट करने में हमें 12 से 13 मिनट लगा। और ये सिंघाड़ा आटा ये भी रोस्ट हो गया। इसे रोस्ट करने में मुझे 5 मिनट लगा। अब इसको बेसन और सिंघाड़ा को मैं एक में मिक्स कर ले रही हूँ। अब हम हल्दी और सोट कच्चा हल्दी और कच्चा अदरक जो पीस कर रखे हैं उसको अब हम अच्छे से घी डालकर भूंज लेंगे। अब ये घी गर्म हो जाएगा तो हम इसमें हल्दी और अदरक जो पीस कर रखे हैं वो डालेंगे। इसको अच्छे से भूंजना है। इसे भूंजने में 8 से 10 मिनट लग सकता है। अब ये हमारा हल्दी और अदरक अच्छे से भुजा गया है। इसे अच्छे से ज़रूर भूनना चाहिए, नहीं तो सिर्फ हल्दी का टेस्ट आएगा। इसे भूनने में 10 से 11 मिनट लगा। ये देखिए बिल्कुल इस तरह का रेड रेड जैसा हो गया है। और इसका एक ट्रिक और है जानने का कि ये भुंजाया कि नहीं। ये इस तरह से घी छोड़ने लगा। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। और ये मैं हाफ स्पून घी डालकर डेट्स और अंजीर को भूनूंगी। शुरू में जो मैं 3 चम्मच घी ली थी, अभी मैं हाफ चम्मच घी और ले ली हूँ। अंजीर और डेट्स को भी अच्छे से भूंज लूँगी, क्योंकि मैं इसे पानी में उबाली थी। पानी इसका अच्छे से सोख हो जाना चाहिए, अच्छे से भुंजा जाना चाहिए, नहीं तो पानी रहेगा अगर तो हमारा लड्डू खराब हो सकता है। इसलिए हमें सभी चीज़ों को अच्छे से भूंजना चाहिए। डेट्स और अंजीर को भूंजने में 3 मिनट लगा। गैस को हम बंद कर देंगे।
अब हम गुड़ को मेल्ट करेंगे। इसके लिए हम इस कप से हाफ कप पानी लिए हैं। पानी जब गर्म हो जाएगा, खौल जाएगा, एक उबाल आ जाएगा, तो मैं इसमें गुड़ डालूंगी। अब पानी में उबाल आ गया है। अब ये गुड़ को मैं छोटे छोटे टुकड़े में कट कर ली हूँ, छोटा छोटा पीस बना ली हूँ। अब मैं इसमें इसको मिक्स कर दूंगी। अब ये सारे ड्राई फ्रूट्स को जो मैं रोस्ट करके रखी हूँ, इसको मिक्सर ग्राइंडर में मैं दरदरा पीस लूँगी। ये बादाम है, इसको हल्का दरदरा पीस लिए हैं इस तरह का। अब हम इसको जो बेसन और सिंघाड़ा का आटा रोस्ट करके रखी हूँ, सारे इंग्रेडिएंट्स को अब हम मिक्स करते जाएंगे। काजू, ये भी दरदरा, देखिए इस तरह से। अब ये गुड़ हमारा इसमें अच्छे से मेल्ट हो गया। इस तरह से ये पूरा खोल रहा है। इसे 6 से 7 मिनट, इसे 7 मिनट लगा। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। ठंडा होने पे ये जो इंग्रेडिएंट्स है, बेसन, ये सब रोस्ट किया हुआ, इसमें मिक्स करूंगी ठंडा होने पे। अखरोट, पिस्ता और इलायची को एक साथ हमने पीस लिया है। अब मखाना को पीस, मखाना, इसमें मखाना भी रोस्ट करके ये पीस कर डाल दी हूँ। पॉपी सीड्स, इसको खसखस भी कहते हैं, पोस्ता दाना। कोकोनट, कच्चा हल्दी और अदरक जो रोस्ट करके रखे हैं, अंजीर, डेट्स, मावा, खोआ भी जिसको कहते हैं। ये एकदम ड्राई होना चाहिए। अगर आपका खोवा गीला गीला जैसा रहेगा तो हमारा लड्डू खराब होने का चांस रहेगा, इसलिए पूरा खोवा ड्राई होना चाहिए। किशमिश, अब ये गुड़ भी ठंडा हो चुका है। अब इसको भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। अब ये सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब हम इसको इस तरह से बड़ा छोटा जो भी साइज का लड्डू बनाने का है, गोल गोल इसे हम बना लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से। इसी तरह से हम गोल गोल लड्डू बनाते जाएंगे। अब ये देखिए हमारा हल्दी और सूट का लड्डू बनकर तैयार है। ये देखिए इसको बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ। ये आराम से कितना अच्छा गोल गोल बन गया है। आप लोग भी एक बार ज़रूर इसे बनाएं। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। थैंक यू।